हाय दोस्तों, मैं हूँ राजा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मुजफ्फरपुर पैरोट में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी चल रहा है यास और ये तूफान जो चक्रवाती जो चल रहा है, तेज़ हवा और पानी, और ये रात से चल रहा है बहुत तेज़ से हवा 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। दोस्तों, मैं ये तूफान में मेरा बर्ड को बहुत सी प्रॉब्लम झेलनी पड़ी है, क्योंकि ये जो देख रहे हैं दोस्तों, ये जो सीट है ये लगा हुआ नहीं था दोस्तों, तो ऐसे पानी आता था दोस्तों, और पानी आने के वजह से हमारे बर्ड को ये प्रॉब्लम हो रहा था, ये फिंचेज को। और इसको मैं लगा दिया हूँ दोस्तों, इसको लगा दिया हूँ तो अब प्रॉब्लम दो नहीं हो रहा है, जैसे कि मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों, ये है मेरा फिंच जो देख रहे हैं आप, ये जेब्रा फिंच है दोस्तों। ये जो बैठे हुए हैं जेब्रा फिंच हमारे, ये जो देख रहे हैं दोस्तों, ये लगा हुआ है मटकी, ये मटकी लगा हुआ है दोस्तों, इधर भी मटकी लगा हुआ है दोस्तों। और ये कुछ मुर्गी है दोस्तों, मुर्गी का चूजा है छोटा, हाँ, ये बड़ा मुर्गी है दोस्तों। ये जो आप जो देख रहे हैं दोस्तों, तो यही है जो पानी है यहाँ से जो आता था, ये जो देख रहे हैं दोस्तों, ये सीट में लगा दिया हूँ। यही पानी आता था यहाँ नीचे से और ऊपर से, मतलब ये खुला हुआ था तो अब मैं लगा दिया हूँ, तो अब सेफ हो गया। ये थोड़ा सा छोड़ दिया हूँ हवा के लिए दोस्तों। अभी दोस्तों बहुत ज़ोर से जो पानी हो रही है, ये यास तूफान जो चल रहा है, अभी तो हवा थोड़ा कम है, लेकिन सुबह में मॉर्निंग में बहुत हवा चल रहा था और रात में भी बहुत ज़्यादा है ना हवा चल रहा था। 40-45 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चल रहा था दोस्तों। ये आप लोग देख रहे हैं अभी जो नज़ारा, हाँ, ये हमारे छत पर का है और बहुत तेज़ी से पानी आ रहा है दोस्तों, हो रहा है दोस्तों। और इसी में मैं अपने बर्ड को सुरक्षित रखा हूँ अच्छी तरह से दोस्तों। वीडियो को एंड करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा और मेरे बेल आइकन घंटी को दबा दीजिएगा, क्योंकि नए नए नोटिफिकेशन आएंगे तो आपके चैनल पर चला आएगा दोस्तों। धन्यवाद।